दोस्तों, ये दोनों लड़के नहर के पुल पर बैठकर मछलियां पकड़ रहे होते हैं। तभी नहर में इन्हें एक संदूक आते दिखता है। फिर ये लड़का जल्दी से संदूक को पकड़ लेता है और अपने साथी से कहता है ये कैसा संदूक है। फिर ये लड़का संदूक को अपने साथी को दे देता है। फिर ये दोनों संदूक को खोल कर देखते हैं तो उसमें तो एक पुराने जमाने का खत निकलता है जिसमें लिखा होता है ये कोई आम संदूक नहीं है। यहाँ से थोड़ी दूर जाने के बाद तुम्हें एक अजीब सा पेड़ दिखेगा। उसके नीचे खोदोगे तो तुम्हें एक खजाना मिलेगा। उसके बाद ये दोनों लड़के जल्दी से उस पेड़ के पास आ जाते हैं और पेड़ के नीचे खोदने लगते हैं। तभी वहाँ इन्हें एक खत और चाबी मिलती है और खत में लिखा होता है ये कोई आम चाबी नहीं है, ये खजाने की चाबी है। यहाँ से 1 किलोमीटर दूर जाने के बाद तुम्हें एक पुल देखेगा। वहाँ ढूंढोगे तो तुम्हें एक नक्शा मिलेगा। उससे तुम खजाने तक पहुँच जाओगे। फिर ये लड़के थोड़ी देर बाद पुल के पास आ जाते हैं और नक्शा ढूंढने लगते हैं। फिर इस लड़के को नक्शा मिल जाता है जिसमें दिख रहा था यहाँ से 10 कदम पर खजाना है। फिर ये दोनों लड़के यहाँ आ जाते हैं लेकिन वहाँ पहले से एक आदमी बैठा होता है। लेकिन अब आगे जो हुआ उससे पहले श्याम बाबा का नाम लेकर वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करना। फिर ये आदमी कहता है यहाँ कोई खजाना नहीं है, जो ये तुम्हारे पास संदूक है ना वो मैंने ही तंग होकर फेंकी।